और ये जो लोग अगर घर में कोई किचन गार्डनिंग करना चाहे तो वो ये भी बता दें, लोग समझते यार पता नहीं कोई पहली चाहिए जहाँ पे आप लोग एक जंगल बना लें। नहीं नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह इसके ये दिखाने का और इंट्रोड्यूस कराने का मकसद ये है कि आपको कोई बड़े बड़े पॉट नहीं चाहिए, कोई आपको कोई खुली ज़मीन नहीं चाहिए। आप छोटे पॉटों में मिट्टी को तैयार करें, उसमें वेल ड्रेन आपकी मिट्टी होनी चाहिए, पानी का इसका ध्यान रखें। वो पानी आपको मिट्टी को सूखना नहीं चाहिए, थोड़ी सी तर रहनी चाहिए, ज़्यादा पानी ना दें। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह आपको अपने घरों में ऑर्गेनिक इस तरह की सब्जियां मिल सकती हैं। जबरदस्त माशाल्लाह। अच्छा ये बताएं जरा, तो कल को अगर आप ये चीज़ें तैयार करके, जैसे बोनसाई का मैंने जिक्र किया है या दूसरे पौधों का जिक्र किया है, ये आप तैयार करके मेहनत करके, तो अगर इनको आप घर में तैयार करते हैं तो वो आप सेल भी कर सकते हैं, अच्छे दामों में सेल हो जाएंगे। अच्छा माशाल्लाह। तो ये इसकी कोई ट्रेनिंग लेनी कोई हो तो आपका नंबर दे दें साथ। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह मेरा यूट्यूब चैनल भी है।